ये 3 चीज़ को आप कभी नज़रअंदाज नहीं करना है। आप मेडिकल इमरजेंसी आपको तुरंत दिखाना है। रेड फ्लैग्स किसको बोलेंगे? अचानक असह्य दर्द छाती में होता है या अचानक सडनली एकदम सांस फूल जाता है कि बात नहीं कर पा रहा हूँ, लेट नहीं पा रहा हूँ, या अचानक ब्लड में आपको जैसे बलगम में खून आ जाता है। ये छाती में दर्द हो सकता है, फेफड़ा फटने का निमोथोरैक्स, या हो सकता है हार्ट अटैक का लक्षण हो। दूसरा जो होता है लंग अटैक। लंग अटैक माने जैसे हार्ट के धमनी में खून जाम हो जाता है, इसे लंग के धमनी में भी खून जाम होता है, एम्बोलिज्म हो सकता है। ठीक है, जैसे अचानक बलगम में खून आना, ये कभी कभी लंग कैंसर की लक्षण हो सकता है। सीवियर एस्थमा अटैक हो। ठीक है, इसलिए इसको तुरंत दिखाना जरूरी है।